بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنين مؤلفين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون وعليم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك وطنا قريبا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة وفي الإنجيل فذر النخل شطه فعذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرتهم وأجرا عظيما في الواقع اللہ نے اپنے رسول کو سچا خواب دکھایا تھا جو ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق تھا انشاءاللہ اگر اللہ چاہے تو تم ضرور مسجد الحرام میں پورے امن کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے اپنے سر منواؤ گے اور بات رسواؤ گے اور تمہیں کوئی خوف نہ ہوگا وہ اس بات کو جانتا تھا جسے تم نہ جانتے تھے اس لیے وہ خواب پورا ہونے سے پہلے اس نے قریبی فتح تم کو عطا کروا دی وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اس کو پوری جنس دین پر غالب کر دے اور اس حقیقت پر اللہ کی گواہی کافی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہوں اور جو لوگ کے ساتھ ہیں کفار پر سخت اور آپس میں ہم دل ہیں تم جب دیکھو گے تمہیں رکوع سجود اور اللہ کے فضل اور اس کی خوشنودی کی طرف مشغول پاؤ گے سجود کے اثرات ان کے چہروں پر موجود ہوں گے جن سے وہ الگ پریشان ہو جاتے ہیں یہ ہے ان کی صفت تورات میں اور انجیل میں ان کی مثالیں دی گئی ہے کہ وہ ایک کھیتی ہے جسے پہلے قوم کو نکالی گئی پھر اس کو تقویت دی پھر وہ گدرائی پھر اپنے طرح پر کھڑے ہو گئی کاشت کرنے والوں کو وہ خوش کرتی ہے تاکہ کفار ان کے پھلنے پھولنے پر جلیں اس گروہ کے لوگ جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں اللہ نے ان کی مغفرت اور بڑے اجر کا وعدہ فرمایا ہے رفقائے محترم یہ سورہ فتح کے آخری رکوع کی آیات کریمہ ہیں جو اس سے پہلے کئی جمعہ کے قبل میں نے اس رکوع کی تلاوت کی تھی اور اس کے سلسلے میں جو ضمنی باتیں تھیں پہلے جو کچھ باتیں مجھے کہنا تھا تمہید کے طور پر بھی وہ باتیں میں کہہ رہا تھا کہ اتنے میں اذان کا وقت ہو گیا ہے تو میں نے ملتوی کر دیا اگلے جمعہ کے لیے لیکن جو ہے کئی جمعہ گزر گئے بیچ میں اس کا موقع نہیں مل سکا اور یہ جو ہے اللہ کی مرضی ہے اللہ کی مشیت ہے ہم جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوتا اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ جو چاہتے ہیں اس میں حکمت ہوتی ہے بھلائی ہوتی ہے خیر ہوتی ہے اس کے اندر تو آج موقع ملا ہے مجھے اس وقت جو میں نے تلاوت کیا تھا اس رکوع کو اس رکوع کے ختم کرنے کا موقع آج مجھے ملا ہے یہ صورتیں جو ہوتی ہیں پورے 114 صورتیں تو 114 صورتوں میں جو ہے کچھ صورتیں وہ ہی جو مکے میں نازل ہوئی ہیں مکے میں 113 تو وہ صورتیں مکی کہلاتی ہیں اور کچھ صورتیں مدینہ میں نازل ہوئی وہ مدنی کہلاتی ہیں یہ سورہ فتح جو ہے اسے سورہ فتح کو جس کا رکوع میں نے تلاوت کیا ہے ابھی پڑھا ہے تو اس سورت کو مکی بھی کہتے ہی مدنی بھی کہتے ہیں وجہ یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ حدیبیہ کے بعد اس سورت کا موضوع اس رکوع کا موضوع ہے سورہ حدیبیہ تو سورہ حدیبیہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس جا رہے تھے مدینہ واپس جا رہے تھے تو مدینہ کے راستے میں نازل ہوئی ہے
چونکہ مکے سے جاتے ہوئے نازل ہوئی اس لیے کچھ سب لوگ سمجھتے ہیں کہ مکی ہے، اور چونکہ مدینہ کو جاتے ہوئے نازل ہوئی مکے سے واپس جاتے ہوئے اس لیے کچھ لوگ کہتے ہیں مدنی ہے، تو زیادہ تر لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ سورت جو ہے مدنی ہے، مدنی سورت کا یہ آخری رکوع ہے جو تلاوت کیا گیا پڑھا گیا ہے۔ تو اس میں سلسلے میں میں نے بتایا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 6 ہجری میں خواب دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نبی کریم انبیاء کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خواب ہوتے ہیں خواب بھی وہی وہی کا درجہ ہوتا ہے خواب میں، مطلب اللہ تعالیٰ وہی کے جو مختلف ذرائع ہی مختلف طریقے ہی وہی کے کہ جبریل علیہ السلام لے کر آتے ہی سب کو نظر آتے ہیں، ایک طریقہ جبریل علیہ السلام آتے ہی وہی لے کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نظر آتے ہیں کہ دوسروں کو نظر نہیں آتے، وہی کا دوسرا طریقہ، وہی کا تیسرا طریقہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جبریل آتے ہی وہی کرتے ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نظر نہیں آتے لوگوں کو بھی نظر نہیں آتے، تیسرا طریقہ، چوتھا طریقہ وہی کا جو ہوتا ہے جبریل علیہ السلام وہاں سے نہیں آتے اپنے ٹھکانے سے، سدرۃ المنتہیٰ ان کا مقام ہے آسمان پر، ان کا ٹھکانہ ہے، ان کا مرکز ہے، سنٹر ہے ان کا۔ تو جو ایک بات چوتھا طریقہ جو بتا رہا ہوں رہی کا وہی کا وہی ہوتا ہے کہ جبریل علیہ السلام وہی سے اپنی جگہ پر ہی سے وہی کر دیتے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہیں سے وہی آ جاتی ہے۔ اب اس کا سمجھنا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، فون کے زمانے میں، سیل کے زمانے میں، انٹرنیٹ کے زمانے میں اس کا جاننا ہمارے لیے تب مشکل تھا کہ کیسے آتی ہوگی۔ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاتے تھے کہ کچھ گھنٹی کی جیسے آواز آتی ہے مجھے، وہ گھنٹی کی آواز نہیں ہوتی ہے، اصل میں قرآن کریم کی آیات ہوتی ہے، کوئی صورت ہوتی ہے، یوں سمجھاتے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، صحابہ سمجھ لیتے تھے، لیکن ہمارے لیے سمجھنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ کون کے زمانے کے اندر وہی رہتے وہی سے وہی کر دیتے جبریل علیہ السلام، کوئی بھی صورت کوئی بھی آیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت پہنچ جاتی تھی۔ بہرحال کوئی بھی طریقہ ہو وہی کا ہوتا ہے، آخری طریقہ وہی کا خواب کا، خواب کے ذریعے۔ تو خواب کے ذریعے جو وہی کی گئی دوسرے انبیاء کرام کو بھی ہو سکتا ہے، خواب میں بھی انبیاء کی جاتی رہی ہو، لیکن اس کی کوئی وضاحت قرآن مجید حدیث میں موجود نہیں ہے۔ البتہ دو پیغمبروں کے خواب کی وضاحت جو ہے موجود ہے قرآن مجید کے اندر، دو پیغمبروں کی، ایک پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہی آئی خواب میں، وہی آئی کہ آپ دیکھ خواب میں کیا دیکھا آپ نے، بیٹے کو دعا کر رہے، اس وقت تک ابراہیم علیہ السلام ساری قربانیاں دے چکے تھے، جتنی قربانیاں ہو سکتی ہیں اور جتنی جو ہے دین کے لیے آدمی کی جد و جہد کوشش ہو سکتی ہے سب ہو چکی تھی، ساری قربانیاں ہو چکی تھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وہی کے ذریعے، جبریل علیہ السلام کے ذریعے۔ لیکن ایک جو آخری خواب آخری وہی آئی آپ پر جو ہے وہ وہی اللہ کی بصیرت تھی اس میں، تو اللہ تعالیٰ نے وہ وہی خواب کے ذریعے دی، خواب کے ذریعے وہی جو آئی وہ کیا تھی، بیٹے کو اسماعیل علیہ السلام کو 7-8 سال کی عمر کے اس وقت پر اپنے ہاتھ سے ذبح کر دی علیہ السلام۔ اب تک ان کی آزمائشوں کا معاملہ، ان کی قربانیوں کا معاملہ ان کی اپنی ذات سے تھا، دے رہے تھے قربانیاں، ان کی تفصیل کا وقت رہی ہے یہ، لیکن آخری وہی جو معاملہ ہوا، آخری قربانی جو لینا چاہ رہے تھے اللہ تعالیٰ، وہ یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں اللہ کی محبت زیادہ ہے یا بیٹے کی محبت زیادہ ہے، یہ دیکھنا چاہتے معلوم تھا اللہ تعالیٰ کو، لیکن عملی طور پر معلوم کرانا چاہتے تھے، اس کا مظاہرہ کرا دینا چاہتے تھے، اظہار کر دینا چاہ رہے تھے۔ تو اس لیے کسی مصلحت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو نہیں بھیجا، جبریل علیہ السلام آئے نہیں، آ کر نہیں بولے کہ اللہ تعالیٰ بول رہا ہے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرو بول کر، یہ معاملہ نہیں ہوا، خواب دیکھ رہے ہیں، خواب میں بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، تو سمجھ گئے کہ وہی ہے یہ۔ اور خواب کی تعبیر مختلف ہو سکتی ہے، ایک تعبیر نے خواب کی سوئے اٹھے ابراہیم علیہ السلام، خواب کی تعبیر کے طور پر ایک ان ذبح کر دیے، ذبح کر کے سب قربانی اور دے دیے علیہ السلام، سمجھا کہ شاید اللہ تعالیٰ کوئی جانور کی قربانی چاہتا ہے مجھے۔ دوسرے دن سوئے وہی خواب نظر آیا، پھر دوسرے دن اٹھے پھر ایک اونٹ کی قربانی کر دی ہے جو ہے تعبیر کے طور پر، تیسری رات سوئے پھر وہی خواب، مسلسل 3 رات
बेटे मुझे बात करनी। तो तीसरी तरफ जब ख्वाब देखे सलाम तो समझ लिए कि अल्लाह ताला जानवर की कुर्बानी नहीं चाहता मुझसे, जानवर अल्लाह ताला मेरे बेटे की कुर्बानी चाहता है। अब देखना चाहता है कि मैं जो है इस इम्तिहान में, इस आजमाइश में पूरा उतर सकता हूँ या नहीं। अल्लाह ताला को मुझे ये बताना है कि मेरे बेटे, मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत ज़्यादा है या इस्माइल बेटे की, बच्चे की मोहब्बत ज़्यादा है, ये बताना चाहता है। तो तीसरे दिन तैयार हो गए इब्राहिम अलैहिस्सलाम बेटे को कुर्बान करने के लिए। घर से जो निकले बीवियों को छोड़कर, मीना के मैदान को आ गए, निकल कर वहाँ पर चाकू लेकर आ गए, छुरी लेकर आ गए, बेटे को भी साथ लेकर आ गए, रस्सी लेकर आ गए। तो बीवियों ने समझा लकड़ियाँ उकड़ियाँ लाने को लाने जाते होंगे, माँ बेटे दोनों मिलकर ये ख्याल किया, कुछ बताए भी नहीं और वो पूछे भी नहीं और पैगंबर से पूछना भी नहीं, दरिया भी नहीं करना कोई ऐसी बात, जब वो खुद नहीं बताते तो बताता भी नहीं उनको, कुछ दरिया भी नहीं करना। तो ये समझे माए दोनों बीवियाँ के जा रही कोई काम के लिए आ जाएंगे, तो गए। तो रास्ते में मामला ये था, परेशानी ये थी कि मैं तो तैयार होकर सिवा करने के लिए, कि बेटा तैयार नहीं हुआ तो क्या करूँ, इम्तिहान में कैसे कामयाब हो जाऊँगा मैं। लेकिन मैं इब्राहिम सलाम का बेटा था, उनकी तरबियत थी, उनका नूर नज़र था, उनका लफ्त जिगर था, उनकी तरबियत थी इब्राहिम सलाम, उनसे कहीं बढ़ पढ़ कर हाजिरा की तरबियत थी, माँ की तरबियत थी उनको। तो बेटे से उन्होंने ये कहा कि बेटा ख्वाब मैंने मैंने देखा है कि आपको जिवा कर रहा हूँ मैं, मुझे तीन रात ख्वाब देखा हूँ, दो दिन तो आप देखे ऊँट का, वो भी देख लिए ऊँट की कुर्बानी किया नहीं, लेकिन बराबर ख्वाब में देख रहा हूँ कि आप ही को जिवा कर रहा हूँ, क्या कहते हैं आप। तो इब्राहिम सलाम का बेटा था, 7-8 साल की उम्र का बेटा जो है, आजकल का बेटा होता कोई भी तो कहता है कि क्या मुझे जिवा करने के लिए आए हैं, ये क्या ख्याल है आपका, कहीं दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया है आपका, पागल तो नहीं बन गई आप, चले चलेंगे घर को वापस जाएंगे, ये कहता आजकल का बेटा होता तो। इब्राहिम का बेटा था पूरा यावती फल मातूमर सता जिदुन इंशाल्लाह मेरे साथ में, अल्लाह गवाही दे रहा है। बेटा कहने लगा कि अल्लाह ताला जब ये कह रहा है आपसे कि मुझे ज़िबह करें, आप तैयार हो पूरी तरीके से, अल्लाह का नाम लीजिए और मुझे ज़िबह कीजिए। वहाँ अल्लाह की मर्ज़ी ज़िबह करने की नहीं थी, वो देखना उनके दिल का मामला देखना था, दिल का हाल देखना था, तैयार होते या नहीं होते वो देखना था। देख लिया अल्लाह ताला ने, छुरी चारा नहीं, नहीं चल रही है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो काफ़ी प्रॉपर्टी उठी बांध लिए, कर लिए, कर लेकर छुरी चला है उनके गर्दन के ऊपर, छुरी चली नहीं। तो उसके बाद जो है अल्लाह ताला का सच अख्तर हो गया, ख्वाब सच्चा हो गया, ख्वाब छुरी चला दिया, जिवा करना नहीं करना मेरा काम है। तो उसके बाद एक बकरा लेकर आए जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से, और वो बकरा जिवा कर दिया गया इनकी जगह पर। तो यह ख्वाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का था। दूसरा ख्वाब जो आज के सबक से ताल्लुक रखता है, तो देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा, सन 6 हिजरी में ख्वाब देखा। ख्वाब में क्या देख रही, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है आपकी खाने काबा में दाखिल हो रही, उम्रा कर रहे हैं, ख्वाब में देख कर उम्रा कर रही है। 6 साल हो गए हिजरत करके आकर, 6 साल, 6 साल से वक़ा जाने का मौका नहीं, उम्रा करने का मौका नहीं, खाने काबा को देखने का मौका नहीं। तो 6 साल की मुदत गुजरने के बाद ख्वाब देख रही रसूल सल्लम कि आपके सहाबा इकराम जो है खाने काबा में दाखिल हो रही है। तो 6ठे साल में जो ख्वाब देख रहे थे उसकी ताबीर निकलने वाली थी 7वें साल में, ये 1 साल पहले ख्वाब, उसमें भी अल्लाह की मसलहत मौजूद थी। तो 1 साल पहले ख्वाब देखा नबी अकरम सल्लम ने कि जा रही सहाबा इकराम के साथ देखा, सुबह उठे, उठने के बाद जो है वो ख्वाब की ताबीर वगैरह बताई नहीं गई आपको, जिब्रील अलैहिस्सलाम नहीं आए, आइंदा साल ये ख्वाब बताए नहीं, अल्लाह ने भी नहीं बताया, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझ गए कि ये ख्वाब जो है इसी साल की ताबीर है, अभी अमल करना है, उम्रे के लिए जाना है। तो उम्रे का ऐलान कर दिया आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो उम्रे के लिए गए तो निकले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13-14 सहाबा को साथ लेकर गए। तो मक्के के करीब हुदैबिया मुकाम से शोएसा कहते हैं आजकल, तो बिल्कुल मक्के के बिल्कुल सही हुए वहाँ पहुँचे।
तो जब रसूलुल्लाह मदीना से निकले उमरा करने के लिए, उमरा करने के इरादे से मक्का जाने के वास्ते, कुफार मक्का की तरह होगी कि आप आ रहे रसूलुल्लाह सल्लम उमरा करने के लिए आ रहे, तो उन लोगों ने दिया और कहा कि हमारे नहीं देंगे, मक्के को आने नहीं देंगे, उमरा करने नहीं देंगे आपको। अब यहाँ साहब कहने रसूलुल्लाह कि आपने तो ख्वाब देखा है, ख्वाब किताबें निकलना है, ख्वाब पर अमल करना है, तो उसे चले गए हम। दोबारा नबी अकरम सब ने समझाया साहब कराम को, उनका वही के ज़रिए ही बता दिया गया आपको तब कि अब नहीं, इस साल नहीं, आइंदा साल ख्वाब किताबें निकलने वाली है, इस साल जो है वो लोग जो भी शर्तें देंगे बताएंगे उन तमाम शर्तों के मुताबिक को मान लीजिए आप, जैसे कुछ भी हो। तो वो मुख्तलिफ खुद आए जाते रहे मगर सुलह नहीं होती रही। आखिर में सोहेल बिन अमर एक आए, काफिरों के सरदार आए वो सुलह करने के लिए, जबकि उनके बेटे अबू जंदल नाम था उनका, वो इस्लाम ला चुके थे। घर में बाप ने उनको बेड़ियों में जकड़ करके रखा था, बंद करके रखा था। तो वो सुलह करने के लिए आए रसूलुल्लाह के पास, और आने के बाद जो है सुलह की शर्तें शुरू हुई। तो सुलह में सुलह की शर्तें बता चुका हूँ मैं कि बिस्मिल्लाह लिखने गए, वो लिखने नहीं दिए, बीसमा अल्लाह उनका जो जुमला था बीसमे का अल्लाह उमा वो लिखो बोले, वो लिखा गया। फिर लिखा गया कि ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की तरफ से सुलह किया जा रहा है, तो कहा कि मोहम्मद बिन रसूलुल्लाह आप रसूल मानते नहीं, आप मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखा जाए। वो सुलह नामा लिख रहे थे अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला जो ये लिखा गया। उसके बाद फिर जो है ये शर्त लिखी गई कि इस साल आप लोग मक्के को उम्रे के लिए नहीं आएंगे बल्कि चले जाएंगे वापस, आइंदा साल उम्रे के लिए आएंगे, तो वो शर्त भी लिख ली गई। फिर एक शर्त ये लिखी गई कि अगर कोई शख्स मक्के से मुसलमान होकर मर्द मक्का इसे जाता है मदीना जाता है तो वापस कर देंगे, यहाँ मुसलमान होकर गया तो रखेंगे नहीं वहाँ पर, आप वापस कर देंगे। अगर कोई मुसलमान काफिर होकर मक्का आ जाता है तो हम वापस नहीं करेंगे, हम यही पर रख लेंगे। तो इन तमाम शर्तों पर सुलह हो गई, और सुलह होने के बाद वही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये राम मन कराए थे, ये राम खोल दिए, सरमला है कुर्बानी दे दिए, और दे देने के बाद जो है साहब कराम को साथ देकर आवाम सल्लम जो है वापस चले गए। जब वापस जा रहे थे रसूलुल्लाह सल्लम उस वक्त पर ये सूरत लेकर आए, जिब्रील अलैहि सलाम सूरह फतह लेकर आए, उसी का आखिरी रुकू मैंने सोचा आपके सामने तिलावत किया है और उसका तर्जमा भी किया है। तो ये आखिरी रुकू लेकर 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 आए, तो उस वक्त पर मक्के को जाने पर जो अड़े हुए थे वो जो है हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो कहते हैं किसी दिन मक्के को जाना है, लड़ना है उनसे, मुकाबला करना है, तो उसके बगल वापस नहीं जाना है। बहुत समझा दिया सब समझ गए, वो भी आखिरकार सूरह फतह नाजिल हुई तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुला भेजे दरिया उनको सुनाने बताने के लिए, तो कहा कि अल्लाह तआला कह रहे थे उज़ुबिल्लाह फतह ना रखा फतह मुबीना, कि आपको एक बहुत बड़ी ज़बरदस्त कामयाबी हमने अता फरमाई है, सुलह हुदैबिया में लड़ाई नहीं, झगड़ा नहीं, जंग नहीं, कुछ नहीं, लेकिन सुलह हुदैबिया को अल्लाह ताला बहुत बड़ी फतह करार दे रहे, उसके नाम ही से सुलह फतह, बहुत बड़ी कामयाबी अल्लाह ताला ने अता फरमाई है। तो उसमें जो है बज़ाहिर देखने में तसल्लो ऐसा मालूम हो रहा था कि आप हार कर जा रहे, लेकिन वो हार का मामला नहीं था। बाज़ औक़ात ऐसा होता है एक तो जीत है और एक हार है, देखने में कोई हार मालूम होती है लेकिन हकीकत में जो है वो हार में जीत मौजूद होती है। सुलह हुदैबिया का मामला वही था, बज़ाहिर वो हार मालूम हो रही थी सहाबा किराम की मुसलमानों की रसूलुल्लाह की, लेकिन हार नहीं थी, वो हार में भी जो जीत जो है मौजूद थी। तो ऐसा हुआ ये कि एक शर्त जो थी कि कोई मुसलमान होकर मक्के को जैसे मदीना जाए तो उसे वापस नहीं करना है, तो ये शर्त जो थी उसमें कुफार मक्का की तरफ से जो है कोई मर्द का लफ्ज़ था, औरत का लफ्ज़ नहीं था उसमें, मर्द और औरत का मामला नहीं था, कोई मर्द आए तो उसे वापस कर देंगे ये मामला था, ख्याल नहीं रहा, भूल गए वो लोग, अल्लाह भुला दिया उनको। तो हुआ ये सूरह हुदैबिया के बाद जब वापस गए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मक्के में जो है ये सुलह से इतना असरात हो गए, सुलह की वजह से जो है इतना मुतासर हो गए मक्के के लोग कि मर्दों के कहीं से ज़्यादा औरतें मुसलमान हो गई, काफिरों की बीवियाँ इस्लाम कबूल कर ली, और इस्लाम कबूल करने के बाद मदीने को जाने लगी,
और मदीने जब वो चली गई तो सुलह के जो शराइत थे उस औरत का जिक्र नहीं था, औरत इस्लाम लाकर कबूल करके आई तो उसे वापस करना ये बात नहीं थी, तो इसे वापस करने का मामला नहीं था। तो नबी सल्लम जो औरतें इस्लाम कबूल करके मदीना पहुँचती थी, हिजरत करके आती थी, उनको आजमाने के बाद वसल्लम के इत्मीनान होने के बाद मदीने में वो सहाबा इकराम जिनकी शादियाँ नहीं हुए थे, जिनकी शादियाँ निकाह नहीं हुए थे, उनका निकाह उन औरतों से जो मुसलमान होकर मक्के से आते थे उनसे उनकी शादियाँ कर दिया करते थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इस तरीके से उस शर्त का मामला इस तरीके से हल हो गया, औरतों का मामला हल हो गया। फिर ये हुआ कि कोई मर्द अगर मुसलमान होकर इस्लाम कबूल करके मक्के से मदीना जाए तो उसे भी वापस कर देना है। तो इस दौरान में सिर्फ एक सहाबी अबू बसीर उनका नाम था, अबू बसीर, वो मुसलमान हो गए, और मुसलमान होने के बाद कुफार मक्का रहने नहीं दिए, उनको अजियत देने लगे, तकलीफ़ पहुंचाने लगे, ज़िंदगी दो बार हो गई, मक्के में रहना नामुमकिन हो गया, समझ में नहीं आ रहा था कि अबू बसीर को क्या करें, अब इस्लाम कबूल करने के बाद बिल्कुल तंग कर दिए हैं उनको। तो उन्होंने सोचा कि जाएंगे मदीना चले जाएंगे और किसी तरीक़े से रसूल सल्लम को बोल बता कर ठहर जाइए वहाँ पर, मदीने में ठहर जाएंगे, ये सोच कर अबू बसीर निकल कर मदीना पहुँचे, जाकर बोले रसूल सल्लम से कि भी मुसलमान हो गया मक्के में, सुले हुदैबिया के बाद मदीना वापस जाने के बाद मैं मुसलमान हो गया और वहाँ नहीं रह सकता मैं मक्के में, और कोई दूसरा ठिकाना भी नहीं मुझे, मैं आ गया, मुझे आपने हार रख लीजिए बना लीजिए। रसूल सल्लम बताए जो सुलह की शर्तें हुई गई उनके ख़िलाफ़ मैं नहीं कर सकता, पाबंदी करना है मुझे। तो बोले मैं मेरा मामला क्या होगा, आपको अल्लाह के हवाले करता हूँ, आपको अल्लाह के सिफर करता हूँ, अल्लाह पर भरोसा कीजिए, अल्लाह आपका इंतज़ाम करेगा, परेशान होने की कोई बात नहीं है, इसलिए जो है वापस चले जाओ, वापस भेज दे रहा चलो। शर्त की पाबंदी में एक मुसलमान को जिसकी जान पर बनी हुई है, जिसके लिए कोई ठिकाना नहीं है, इस्लाम कबूल करके आया हुआ है, उसका भी इम्तिहान अल्लाह ले रहे, उनकी भी आजमाइश हो रही है, तो उनको रसूलुल्लाह सल्लम जो है इत्मीनान दिला कर ये करके वापस भेज रहे। वो करीब कहा जाओ जहाँ तुम्हारा दिल चाहता चले जाओ। तो उन सहाबी को अबू बसीर को ले जाने के लिए दो काफिर आए हुए थे, दोनों के हाथों में तलवार, वापस ले जाने के लिए आए हुए थे। तो कहा कि क्या करूँ, तो जाओ इनके साथ चले जाओ, तो अगर ये मुझे कर डाले अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा, तुम जाओ उनके साथ। तो दो काफिर आए थे, दुश्मन आए थे, तलवारें थी दोनों पर, दोनों इनको ले करने के लिए, ये भी निकले, अल्लाह पर इनको भरोसा, रसूल ने अल्लाह के हवाले किया था इनको अबू बसीर को। रास्ते में ये लोग आपस में बातचीत करते हुए जो है निकल के जा रहे थे, जाते हुए अबू बसीर ने वो दो में से एक काफिर से ये कहा कि भाई तुम्हारे हाथ में ये दो तलवारें जो रहीं तुम्हारी खुदने, तो तुम्हारी जो तलवार है बड़ी खूबसूरत तलवार है, बड़ी तेज़ तलवार है, ऐसी तलवार कभी देखने में नहीं आई मुझे, तलवार की तारीफ़ करने लगे, उसके तलवार की तारीफ़ करने लगे, तो तारीफ़ करने लगे तो एक इधर का है पकड़ने के लिए उनको सैदी के तौर पर, एक उधर है बीच में अबू बसीर हैं, तो दाएं तरफ वाले की बताए तलवार की तारीफ़ करे। तारीफ़ करने के बाद जो है कहा मैं जरा तुम्हारी तलवार देखना चाहता हूँ कैसी है। आमतौर पर हर आदमी की फितरत होती है कि तारीफ़ करते तो भूल जाता है, वो खुश हो जाता है तारीफ़ करता है तो खुश नहीं रहता उसे जो है, कहा तुम्हारी तलवार ज़रा मैं देखता हूँ, बोलते ही तलवार दे दिया है मुझे। जैसे ही तलवार लिए हाथ में उसकी गर्दन उड़ाती, उसी की तलवार से, ये अल्लाह की हिफाजत, इस तरह अल्लाह हिफाजत करते, अल्लाह पर अगर भरोसा किया जाता है। तो कहा कि जो है एक आदमी की गर्दन उड़ा दी है दाएँ तरफ, ज़्यादा बाएँ तरफ वाला देखा कि ये अब मेरी खैरियत नहीं है, मेरी गर्दन भी उड़ते हैं, भागाओ निकल कर भागा निकल छोड़ कर एक को तलवार के जरिए ये करे जो है दुनिया से ख़त्म किए, और ये जो है भागा, अब यही पीछे भागने लगे उसके, कहे मुझे पकड़ कर ले जाने आए हो तुम, काम आ गए हो तुम, टेरो जरा टेरो टेरो भाग रहे हो, निकल रहा है, हाथ नहीं लगा इनके, चला गया निकल कर फौरन भाग गया, भाग जाने के बाद दो तलवारें मिल गई इनको,
अकेले, फिर उसके करीब ही उसी मकाम पर एक मकाम है, उसे सीफुल बहर कहते हैं, समंदर का तो साहिल है, तो जो है जंगल, जंगल में गए, जाकर जंगल में ठिकाना इख्तियार कर लिए, जंगल में ठहर गए। और जंगल में ठहर जाने के बाद बस वही कुछ थोड़ा बहुत खाजा उजा इधर करियों वगैरह से लाते खाते इस्तेमाल करते हैं। तो उसके बाद ये होने लगा कि जो मालूम हुआ लोगों को ये मामला अबू बसीर का, कि इस तरह अबू बसीर जो है एक आदमी को ठिकाने लगा दिए थी और एक आदमी को भगा दिए थी और सिफुल बर पास ठहरे हुए हैं। तो अब जितने भी लोग मुसलमान होते मर्द मक्के को, वो मक्के में भी नहीं रहते थे, मदीने को भी नहीं आते थे, अबू बसीर के पास चले जाते थे, जाकर उनके साथ रह जाते थे। बाकायदा बस्ती बन गई वहाँ पर, महाजरीन की बस्ती बन गई, एक बाजाबता तौर पर बाकायदा तौर पर बस्ती बन गई। वो मौका ऐसा था कि उस रास्ते से मक्के के कुफार मक्का तिजारत करने के लिए शाम को जाते थे वो लोग, तो उस रास्ते से गुजरना शुरू किए। जब वहाँ ठिकाना बन गया, बस्ती बन गई, हथियारों का भी इस्तेमाल कर लिया उन लोगों ने, तो मक्के से जो कुफार तिजारत के लिए सिफिल बहर से उनके पास से गुजरते, उन पर ये लोग हमला करते, हमला करके उनका खात्मा करते या उनको भगा देते, उनका माल छीन लेते। तो ग़िज़ा का इंतज़ाम अल्लाह ने सिर्फ से कर दिया उनके लिए, बस्ती भी बन गई, ठिकाना भी बन गया, ग़िज़ा भी मिल गई बाज़ाब्ता तौर पर। उसके बाद उन लोगों से इतना तंग आ गए कुफार मक्का, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तला भेजी कि आइंदा से अगर कोई मुसलमान होकर मक्के से मदीना आता है तो उसे वापस भेजने की ज़रूरत नहीं है, आप रख लीजिए। और इसी तरह सिफिल बहर के पास अभी अबू बसीर की जो बस्ती है उन लोगों को भी बुला लीजिए आप अपने पास, वहाँ रहने की ज़रूरत नहीं आ गई है। तो जो है जो शर्तें वो लोग लगाए थे वो शर्तें उनके गले का हार बन गई, मुसीबत बन गई, उन शर्तों को ख़त्म करने के लिए खुद ही तैयार हो गए। तो कुफार मक्का तैयार हो गए खुद ही, उसका इत्मीनान के साथ जो है सिफिल बहर के सब लोग मदीना पहुँच गए, रसूल के पास ठहर गए। अब जो है किसी के लिए कोई रुकावट नहीं थी मक्के से मदीना जाने के लिए। तो इस तरह 2 साल की मुदत गुजर गई सुलह के लिए, 6 साल में सुलह हुई। तो अब था एक मामला ये हुआ था कि अगले साल आकर आप लोग उमरा करके जा सकते हैं। तो 7 हिजरी में रसूल सल्लम साहब इकराम को साथ लेकर मक्का गए, सुलह में शर्त तय हो गई थी कि उमरे करने की इजाज़त होगी, बोलकर मक्का 1,500 के करीब सहाबा को लेकर मक्का गए। मक्के के पूरे कुफार मक्का खाली कर दिए थे 3 दिनों के लिए, तो 3 दिन तक रहे, तो उमरा वगैरह कर लिए इत्मीनान के साथ ही, फिर वहाँ से निकल कर वापस आ गए। तो इस तरह 2 साल गुजर गए। 2 साल गुजरने के बाद और शर्तों में से एक शर्त ये भी थी कि रसूल सल्लम जिनके साथ चाहें सुलह कर ले सकते हैं, और कुफार मक्का जिनके साथ चाहें सुलह कर ले सकते हैं। मक्के में दो काफिर कबीले थे, एक बनू बकर एक बनू खुजा। कुफार मक्का ने बनू बकर से सुलह कर लिया, नबी करीम सल्लम ने बनू खुजा से, जिनका जिनसे आपकी पहले से दोस्ती थी, दोस्ताना ताल्लुक थे, मुखालिफ भी इतने थे रसूल सल्लम से, उनसे दोस्ती कर ली रसूल सल्लम ने। तो ये भी था कि जो है जो दो कबीले दोस्त थे, एक कुफार मक्का का बनू बकर और बनू खुजा रसूल सल्लम का कबीला, ये दोनों आपस में नहीं लड़ेंगे, मिलकर रहेंगे। अगर ये दोनों में कभी लड़ाई हो गई तो कुफार मक्का उनकी मदद नहीं करेंगे, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। चुनाव एक मरतबे हुआ है बनू बकर बनू खुजा दोनों में जंग लड़ाई हो गई, लड़ाई हुई तो रसूल तो मदीने में ही, तो कुफार मक्का जो है बनू बकर का साथ दिए, साथ देकर महादे की खिलाफ वर्जी की है, जो महादा तय हुआ था शर्तें तय हुई थी उसकी वो खिलाफ वर्जी की है करके जो है बनू खुजा पर हमला किया, हमला करके उनके कुछ लोगों को मार भी दिए। तो उसका बात हुआ है कि बनू खुजा के लोग जो है उनका एक आदमी रसूल सल्लम के पास मदीना पहुँचे, मदीना पहुँचने के बाद आप सल्लम की तेरा थी कि जो है हम पर बनू बकर ने हमला किया, कुफार बकर ने उनका साथ दिया और हमको बड़ा नुकसान पहुँचाया, जख्मी हुए हमारे लोग, शहीद हो गए हमारे कुछ लोग, इतना दी इतना देते हैं। ऐलान कर दिया कि सुलह ख़त्म हो गई, 10 साल के लिए सलाह जो हुई थी 2 साल में ख़त्म हो गई, 6 साल में तो सुलह हुई थी, 10 साल तक जंग नहीं करेंगे आपस में लोगों का। ये जो मामला हुआ खिलाफ वर्जी वो करते रहे मुसलसल शर्तों की, तो उसका नतीजा ये हुआ कि जो है 2 साल की मुद्दत के बाद ही सुलह ख़त्म होगी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दे दिया
कि अब जो है हमको हमला करने के लिए जाना है और कि उनको इतला नहीं होना है, इतला दिए बगैर अचानक जाकर उन पर जो है हमला करना है। तो इस तरह रसूलुल्लाह सल्लम जो है तैयारी करने, जंग की तैयारी करने लगे। ये बात किसी तरह वहाँ पहुँच गई, इतला जंग की तैयारी कर रहे रसूलुल्लाह सल्लम आ रहे, चूँकि सुलह की शर्तें ख़त्म हो गई 2 साल के बाद ही, जबकि 10 साल के लिए सुलह का मामला हुआ था। तो कुफार मक्का ने अबू सुफियान को, जो मुसलमान नहीं हुए थे उस वक्त, उनको भेजा मदीना भेजा, जाकर रहा वक्त से कह क्या ये कि कुछ हो गया, गलती हो गई हमारे से, गलती की माफ़ी मांगते हैं, सुलह की शर्तों को उसी तरीके से बाकी रहने की थी। अबू सुफियान उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, कुफार मक्का के सरदार थे, वो आए। अबू सुफियान जब आए पहुँचे तो उस वक्त जो है अबू सुफियान की जो बेटी थी उन्हें हबीबा जो है उनके घर गए, पहले बेटी को साथ लेकर रसूल से गुफ्तगू करेंगे वो, तो बेटी अंदर आने नहीं दी काफ़ी बाप को, तो उम्मुल मोमिनीन जो मुसलमान हो गई थी, तो कहने लगी आते ही बिस्तर रसूल का लपट कर दी, वो कहे कि अंदर नहीं आना आया आप, काफ़ी नहीं आया। तो कहने लगी क्या हो, क्या हो जाए, क्या बिस्तर मेरे काबिल नहीं, नहीं नहीं आप काबिल नहीं बिस्तर पर बैठने के, ये रसूल का बिस्तर नहीं है, पैगंबर का बिस्तर है, आप काफ़ी नजीस हैं, आप बाप को कह रही है चले जाइए आप। तो निकल गए, उसने उनसे गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि भाई अब जो है मामला ये हो गया है, मैं कुछ कह नहीं सकता, फैसला नहीं कर सकता भाई क्या करना है। तो इस तरह का जवाब, गोलमोल जवाब दे दिया उन्होंने, ये भी नहीं कहा कि मांगे लड़ने के लिए, ये भी नहीं कहा कि नहीं लड़ेंगे, बल्कि ये कहा आपने शर्तें ख़त्म हो गई हैं। अब उस फिर गए जाकर बोले मैं सुलह करा के आ गया, अब कुछ भी नहीं होगा। उसके बाद जो है मामला ये हुआ कि सन 8 हिजरी में सलम गए और जाकर मक्का आपने फतह कर लिया। तो दरअसल हुदैबिया की जो सुलह थी वो तमहीद थी, वो एक ज़रिया था मक्का फतह होने का, मक्का फतह करने के लिए अल्लाह ताला ने जो है ये इंतज़ाम, पूरा इंतज़ाम किया था, सुलह हुदैबिया का इंतज़ाम किया था। तो उसी सिलसिले में अल्लाह ताला कह रही है यहाँ पर इस आयत करीमा में कि लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहु रुया, अब आयात पर आया हूँ मैं, अल्लाह ताला ने अपने रसूल को ख्वाब सच कर दिखाया, बिल्ला ठीक ठीक, क्या ख्वाब, लतदखुलुन्नल मस्जिदल हराम, के मस्जिद हराम में ज़रूर तुम लोग दाखिल हो जाएंगे। तो ये जो है वो है अल्लाह ताला, एक साल बाद जो मामला होने वाला था एक साल पहले उसी अल्लाह ताला इत्तला दे रहा है, जिससे उसी साथ से मुझे चले गए थे। और ये सारे मामला जो मैंने बयान किए, अब ये सारे हालात सारे वाक़ात पेश आए, सब अल्लाह ताला की तरफ से पेश आए, मुसलमानों के हक़ में पेश आए, मुसलमानों के फ़ायदे के लिए आए, मक्का फतह होने के लिए सारे वाक़ात पेश आए। तो मस्जिद हराम में तुम दाखिल होंगे इंशाअल्लाह। तो अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि अगर अल्लाह ताला चाहे, अल्लाह ताला कह रही हैं, अल्लाह ने ख्वाब सच कर दिखाया, कहने वाला अल्लाह ताला जो है, अल्लाह ताला की बात में जो है कोई ये नहीं हो सकती, गलती नहीं हो सकती, भूल नहीं हो सकती, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह ताला इंशाअल्लाह कह रही, अगर मैं चाहूँ तो, अगर अल्लाह चाहा चाहे तो भी अल्लाह ताला हमको यह सबक देना चाहता है कि हम जो भी काम करें वो जो है इंशाअल्लाह कहे बगैर कोई काम ना करें, इंशाअल्लाह कहें। यहाँ तक एक मरतबा नबी अकरम सल्लम खुद इंशाअल्लाह नहीं कहे तो परेशानी उठानी पड़ी रसूल सल्लम को। वाकई ये हुआ, यहूदी आए रसूल सल्लम पास से, आकर उन्होंने जो है उससे सवाल किया कि असहाब कहफ कौन थे, सिकंदर ज़ुल्करैन कौन थे, खिजर कौन थे, इस तरह के कुछ सवालात किए। सवालात के जवाब रसूल सल्लम को मालूम नहीं थे, रसूल सल्लम ये बता दिए कि आज नहीं तुम कल आओ, कल मैं तुमको बताता हूँ, ये ख्याल करके बता रहा सल्लम, कल जिब्रील आएंगे अगर मुझे जवाब देंगे तो मैं उनको जवाब दूंगा। लेकिन रसूल की जबान से इंशाअल्लाह नहीं लेकर सका उस वक्त पर, तो अल्लाह ताला ने जो है कई दिन वही बंद कर दी, कई दिन तक नहीं आए। और वही आकर वो यहूदी आकर पूछ रही कि जो है बताइए हमारे सवाल के जवाब, तो ठहरो बताता हूँ ठहरो। कई दिनों के बाद वही आई, उस रसूल को ये बताया गया कि जो है आपको इंशाअल्लाह कहना चाहिए था, इंशाअल्लाह आपने नहीं कहा, इस वजह से मैंने वही भेजने में देर कर दी, जवाब देने में मैंने देर कर दी, तो जवाब देर से ही। तो रसूल सल्लम के इंशाअल्लाह ना कहने पर भी रसूल सल्लम को तंबीह की गई, बताया गया कि इंशाअल्लाह कहना चाहिए वो, या अल्लाह ताला खुद कह रहा है कि अगर अल्लाह ताला चाहे तो आप जाएंगे उम्रा करेंगे, तो जो अल्लाह ताला खुद भी कह रहा है। तो इससे ये सबक अल्लाह ताला हमको देना चाहते हैं कि कोई भी हम काम करें तो अपने भरोसे पर, अपने एतमाद पर ना कहें, बल्कि जो है इंशाअल्लाह कहें। तो इंशाअल्लाह के सिलसिले में एक लतीफ़ा भी याद आ गया, लतीफ़ा यही है, एक साहब जो है वो
बेईमान नाम के मुसलमान जा रहे थे, तो जो है कोई ताल्लुक नहीं उनको नमाज वजह से, नाम के मुसलमान माँ बाप के घर में पैदा हो गए जा रहे थे, वह एक मुखलिस मुसलमान ठहरे हुए थे, कुछ काम कर रहे थे, वो एक अल्लाह वाले आदमी, वो पूछे इनसे कि भाई जो है आप कहाँ जा रहे हो, तो कहने लगे कि मैं बाज़ार जा रहा हूँ, बाज़ार को जा रहा हूँ, खरीब में बाज़ार था। कहा कि किससे जा रहे बाज़ार को, तो कहा कि बैल खरीदना है तो उसके लिए मैं जा रहा हूँ। तो साहब कहने लगे कि इंशाल्लाह मैं बाज़ार जाकर बैल खरीदूँगा, ये कहीं तो मालूम कि कोई आदमी गलती कर रहा है, तो उसे तवज्जो देना ना हमारा काम है, ये बताया। तो कहने लगे कि भाई ये बोलो कि इंशाल्लाह मैं जाकर बाज़ार से बैल खरीदूँगा। तो इतना बेईमान किस्म के आदमी, अल्लाह से भी कोई ताल्लुक नहीं मांगा, तो इसलिए कहने लगे कि मुझे इंशाल्लाह कहने की क्या ज़रूरत है, मेरे जेब में पैसे ही, बाज़ार में बैल है, जाऊँगा पैसे दूँगा बैल खरीद लूँगा, क्या जरूरत है मुझे इंशाल्लाह कहने की। लतीफ़ा है ये, दरमियान में याद आ गया मुझे, जाकर बाज़ार में बैल खरीद कर लेकर आता हूँ। उन्होंने कहा कि वो तुम्हारी मर्जी भाई, जाओ चले जाओ। बाज़ार पहुँचे, गए वो बाज़ार, जब गए बैलों को देखा, कोई बैल पसंद आ गया, और बैल पसंद आ गया तो मोल तोल हो गया, कीमत तय हो गई, तो बैल वाला बोला तो लाइए पैसे लाइए और बैल लेकर जाइए। तो जेब में हाथ डाला तो जेब कट चुका है, रास्ते में पूरा जेब कट चुका है। तो उसके बाद अरे सजा को बाज़ात अल्लाह ताला, अल्लाह की नाफरमानी अगर हम करें तो गुस्ताखी करें अल्लाह ताला के साथ, ही फ़ौरन सजा दे देते हैं अल्लाह ताला। जेब कट गया, एक पैसा भी जेब में नहीं है, सब कुछ तय हो गया है। अब बाज़ार में वो बैल वाला बिगड़ा तो बिगड़ा, बाज़ार के सब लोग थूकने लगे, जेब में पैसे नहीं कुछ भी नहीं, और आकर तुम बैल का वो करने लग गए, मोल तोल करने लगे। तब उनको होश आया, बगैर बैल के वापस गए, तो फिर वही साहब मिले और ये भी बोले थे वो आते वापस आने को, ज़रा बैल बता कर जाना, बता कर दिखा कर जाना, बैल मैं भी देखना चाहता हूँ आपका कैसा है बैल। वापस आए खाली हाथ आ रही, तो उनसे दरियाफ्त किया कि भाई आप कहाँ से आ रही, मुसाफिर से। कहा कि इंशाल्लाह बाज़ार से आ रहा हूँ, इंशाल्लाह बाज़ार से आ रहा हूँ। अरे भाई वो बैल का मामला क्या हुआ भाई तुम्हारा? नहीं इंशाल्लाह बैल का मोल तोल हुआ जी जी। फिर बैल कहाँ मिला? नहीं ले, इंशाल्लाह जेब कट गई मेरी। तो फिर जो है इंशाल्लाह बड़ा फोर्स आया, तौबा किया, सच्चे मुसलमान बन गए। इतना फ़ायदा अलबत्ता हुआ, तो जेब भी कटा बैल भी नहीं मिला, लेकिन फ़ायदा इतना हुआ कि कोई काम भी करना चाहे तो अल्लाह का हवाला देना है। तो अल्लाह ताला करे कि इंशाल्लाह आप जाएंगे, मैं आमीनीना आमन सलामती के साथ जाएंगे, मौलिकीना रू सकूँगा मुकसरीना, और अपने सर मनवा कर जाएंगे और बाल कटवा कर जाएंगे, उम्रे को जाए हज को जाना तो उस पर जो है सर मढ़ाना ज़्यादा अफजल है, नहीं तो जो है बाल कटवाना है मशीन वगैरह ले कर लेता रहा है वो करते हुए जाएंगे। ला तखाफू, डरेंगे भी नहीं, कोई डर नहीं होगा आपको, ये कहा। वह अली व मालम तालम, बस अल्लाह ताला ने जान लिया जो तुम नहीं जानते थे। अल्लाह ताला इतने सारे मामला तब तक जो मैंने बताया, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो सारी बातें मुझे मालूम थी, इसलिए सारे मराहल से तो गुजारा मैंने तुमको, ये सारे मरहले पेश आए तुम्हारे ऊपर, और वह एक हुदैबिया भी हो गई, खुला एक मक्का भी फतह हो गया, मालूम तालम वजारा बिंदू निजारे का फतन खरीबा हुआ है। चले हुदैबिया से जब वापस आ रहा था तो आपकी इतला मिली कि खैबर के यहूदी बहुत शरारत कर रहे हैं, ये मालूम हुआ। से हुदैबिया से वापस जब आ रहे थे सुना करके, तो खैबर गए तो रसूल ने फरमाया कि मदीना जाने से पहले खैबर चलेंगे। खैबर गए और खैबर में जंग भी यहूदियों से, और वहाँ मुसलमानों को फतह हो गई, मक्के में तो सुलह हो गई और खैबर में जाकर फतह हो गई। तो उसका हवाला भी दे रहे हैं अल्लाह ताला, तो खरीब में जो है फतह हो गई। वल्लज़ी अरसला रसूल, क्या है टाइम, अब कितने मिनट बाकी हैं जी? 5 मिनट। तो फिर मैं जो है यही रोकता हूँ अगले जुम्मा को इंशाल्लाह। तो सभी बातें थी, ज़रूरी बातें थी, बता दिया तो मान लो हो गई वो अब खाली।